मलकिन कपड़े बादल रही होती है तो नौकर मलकिन को कपड़े बदलते हुए गलती से देख लेता है। तभी मलकिन बोलती है, रामू तुझे क्या कर रहा था? तो नौकर बोलता है, मलकिन गलती से नजर पड़ गई, मुझे माफ कर दो। मालकिन कहती है, मैं आज अपने पति को बताऊंगी कि रामू मुझे कपड़े बदलते हुए चुपके से देखता है। नौकर कहता है, इसके लिए आप बिल्कुल भी मत बताना। तो मालकिन कहती है, उसके लिए तुम्हारे लिए एक काम करना होगा। जोर से बिस्तर पर धक्का दे देती है। कुछ देर बाद उठकर कैमरा को बैंड कर देती है और बोलती है, इसमें सब कुछ रिकॉर्ड हो गया, अब मैं जो बोलूंगी वाह तो करेगा। कुछ पैसे देकर उसे वहां से भगा लेती है। दूसरे दिन नौकर को बुलाकर कमरे का दर बंद कर देती है और काम करने की तैयारी करती है। गलती से लड़की का पति वहां जाता है और गुस्से में जो किया उसको देखने से पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। उसके बाद नौकर को अपने घर से निकल देते हैं।